वेलकम टू भूटान। अभी हम भूटान पहुंच गए। आप देख सकते हो सेठी भाई कौन सा गाड़ी चला रहा है। भाई भूटान का गाड़ी चला रहा है, ठीक है ना। अशोक लीलैंड का 16 चक्का गाड़ी अभी ड्राइव कर रहे हैं, वो भी भूटान में। हंसी मारा भूटान। WB जय गाँव भूटान। हाँ चलो जी बुढ़िया। ओ बुढ़िया, हमको आता नहीं है ना, हमको डर लगता है बड़ा यार। ये गाड़ी चलाने से डर लगता है। ऐसा कैबिन कभी चलाया नहीं उतना। बहुत बड़ा लगता होगा कैबिन। सॉरी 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 सॉरी। स्टॉप है ना, रेड सिग्नल है। रेड सिग्नल है। हाँ, भूटान का फ्लैग कहाँ रखा, तब जाके भूटान वाली फीलिंग आएगी ना। ओह वेलकम टू भूटान। आएगा इंशाल्लाह लकड़ लोड करने के लिए। हमारा जेके का गाड़ी आता है ना उधर। भूटान का फ्लैग अगर ऐसे रखेगा तब जाके मजा आता है। चलिए हम वीडियो के चक्कर में सिग्नल तोड़ जाते हैं। हमको नहीं छोड़ते, मत फिर भी बुढ़िया का गाड़ी है, कुछ नहीं बोलते हमारे एरिया में, है ना। चलता है। हो गया चलो बुढ़िया का गाड़ी। हम कश्मीरी ट्रक ड्राइवर, हम कोई भी गाड़ी चला लेता है। वो भी लश्कारे वाला चला रहा है। अब लग रहे हैं ना सेठी भाई जैसा। अब आ गया सेठी भाई वाला फीलिंग। ओ बुढ़िया, वो ब्रेक जैसा भागा। ओ बुढ़िया, हॉर्न का है। हॉर्न तो टाइप्स का है। हमारा इंडिया वाला हॉर्न। सेठी भाई खुश हो गया एकदम। अब हम ये हॉर्न वगैरह नहीं लगाते हैं, बड़ा फाइन होता है हमारे। हमको कोई कुछ नहीं बोलता है। ये उसको वीडियो बनाता त्यहाँ देखि राम्रो आउँछन्। कल भरे गर भन्न। वाली फीलिंग आ रही है ना। आ रही है तो बड़ा जबरदस्त है। तो खास बात इसमें, अभी हम ये सब बातें छोड़ते कुछ इम्पोर्टेंट बात करते हैं। ये जो भूटान का गाड़ी है ना, ये 16 चक्का गाड़ी है। इसमें 55 टन की पासिंग दी गई है भूटान गवर्नमेंट ने। हमारे इधर इंडिया में 34-35 ही होता है गाड़ी की पासिंग 16 चक्का गाड़ी में। तो वहाँ जो भूटान की गाड़ी अभी में हम ड्राइव कर रहे हैं, इसमें 55 टन की पासिंग है। और जो 14 चक्का गाड़ी है भूटान का, उसमें 36 टन पास होता है। हमारे तो बड़ी मुश्किल से 30, मतलब मेरा गाड़ी भारी है, वो 29 टन ही पास कर दिया। खास बात तो यही है इसमें, ये पॉइंट्स आपके साथ शेयर करते हैं। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये है कि वहाँ का जो गाड़ी है ना बड़ा महंगा होता है। ये गाड़ी जो है अशोक लीलैंड का है, 16 चक्का गाड़ी। तो हमारे यहाँ मान के चलो अराउंड 52 तक भी हो सकता है, मतलब रेट प्राइस में ऑन रोड।